दोस्तों, लड़की गिलास में पानी लिए रहती है। तभी लड़की के हाथ से गिलास छूट जाता है और उसके पैर पर गिर जाता है। लड़की अपना पैर देखने लगती है। तभी एक लड़का दौड़कर लड़की के पास आता है और उसका पैर देखने लगता है। फिर लड़का अलमारी से पट्टी लाकर लड़की के पैर पर बांधने लगता है। तभी कमरे के गेट पर खड़े कुछ लोग लड़की और लड़के को देखने लगते हैं और सोचते हैं कि ये क्या कर रहे हैं। तभी लड़की उन सभी लोगों को देख लेती है और लड़के से पैर छोड़ने के लिए कहने लगती है, लेकिन लड़का पैर छोड़ने से मना कर देता है। तभी एक लड़की वहाँ आकर लड़के से बात करने लगती है। लड़का उसकी तरफ देखने लगता है। फिर वह लड़की लड़के से पूछती है, तुम ये क्या कर रहे हो? इतना कहकर वह लड़की उन दोनों के पास आ जाती है।